We are going to complete the last chapter of physics of class 10th, and this is very important chapter from the knowledge point of view also and from the exam point of view also, because the chapter is not having any numerical question, it is having only theoretical question, but all the portion of this chapter is very much useful, and most of the questions will be useful in whenever you will go to any interview or somewhere else. This is totally dependent to the concept of nature, and here we will learn the different sources of energy that are available in our surroundings, and how they are useful for us and how we are using that, and what are the limitation of those sources and how we can optimize the source, and what type of sources are available, how do we classify them. Everything that we will study in this chapter. So be continue with us and watch the video till the last, and one thing I will request to the new visitor to my channel, that they should subscribe this channel so that they can get more videos. And firstly, we are going to cover up the theoretical part of this chapter from physics, chemistry, biology and mathematics also. Thereafter we will cover the numerical part also, not in mathematics, we are also covering some numerical part in physics also. So let we start the chapter again here. So here the name of the chapter is sources of energy. Okay, so we are going to widely study these two particular words, sources and energy, and this is mentioned in chapter number 4 in NCERT book. The energy, whenever a body is capable of doing work, the body is said to possess energy. आप कोई भी काम करते हो तो उसके लिए आपको एनर्जी की आवश्यकता पड़ती है. द एनर्जी इज डिफाइंड एज द एबिलिटी ऑफ बॉडी टू डू वर्क, एंड द अमाउंट ऑफ एनर्जी पॉजेस्ड बाय योर बॉडी इज इक्वल टू द अमाउंट ऑफ वर्क इट कैन डू व्हेन इट इज एनर्जी इज रिलीज. सिंपल सी भाषा में मैं आपको बताता हूँ कि अगर आप कोई भी काम करना चाहते हैं तो आपके पास उसके लिए एनर्जी होना जरूरी है. बिना एनर्जी के कोई भी काम पॉसिबल नहीं है. ठीक है, वो एनर्जी कुछ भी हो सकती है. दैट में भी प्रैक्टिकल जो हम एनर्जी कैलकुलेट करते हैं साइंस के टर्म में, उसको वो भी, और दूसरा कई प्रकार के फोर्स होते हैं. एक होता है कॉन्टैक्ट फोर्स और होते हैं नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स. ठीक है, तो कई अलग अलग फोर्स काम करते हैं. मान लीजिए कि अगर आप कहीं से कोई एक पत्थर उठा के दूसरी जगह ले जाते हैं तो उस टाइम पे भी आपको उसमें कार्य करना ही होता है, और आप उस कार्य को करते हैं. ठीक है, तो सिंपल सी भाषा में एनर्जी, वेन एवर अ बॉडी इज कैपेबल ऑफ डूइंग वर्क द बॉडी इज सेट टू पॉजेस एनर्जी. अगर आप किसी काम को करने के लायक हैं, सक्षम हैं, यू कैन डू ओनली इफ you do have some energy. A body which is at rest, you can say those who cannot do anything, even the body which is having some mass, that has some energy also. Okay, according to Einstein, mass can be also converted into energy. Okay, we will read it later. Come to the next point. Energy comes in different forms. Energy, whenever we learn about the energy chapter, we should remember that energy can be in different forms, but one form can be converted to another form, but we cannot destroy the energy. This is the law of conservation of energy. Okay, for example, if you draw a plate from a height, if you are dropping a plate from a height, the potential energy of the plate is converted mostly to the sound energy when it hits the ground. आपने एक प्लेट लिया हाथ में और उस प्लेट को आपने जैसे ही छोड़ दिया तो प्लेट जब नीचे गिरेगी तो गिरने के टाइम पर पहले तो रेस्ट पे थी, तो इसका कुछ हाइट पे जब थी तो इसका एक पोटेंशियल एनर्जी होगा. ठीक है, इसका एक पोटेंशियल एनर्जी होगा, और जब ये नीचे गिरने लगेगी तो इसकी पोटेंशियल एनर्जी काइनेटिक एनर्जी में बदल जाएगी, और जब ये नीचे ज़मीन से टकराएगी तो ये साउंड एनर्जी भी क्रिएट करेगी. और हम अगर कुछ कहें तो अगर किसी ज़्यादा ज़ोर से किसी चीज़ से टकराई है तो वहाँ पर हो सकता है कि हीट एनर्जी भी जनरेट करे, और मोस्ट ऑफ दी अगर मेटल या पत्थर गिर रहा है ऊपर से, पत्थर से टकरा रहा है, तो उसमें साउंड सॉरी लाइट एनर्जी भी रिलीज हो सकती है. तो एनर्जी कई तरह एक वन फॉर्म टू अनदर फॉर्म में हमेशा कन्वर्ट होती रहती है. ठीक है, तो हम ये कह सकते हैं कि जो एनर्जी है दैट इज़ कंजर्व्ड इन नेचर, इट कैन बी क्रिएटेड सॉरी इट कैन नॉट बी क्रिएटेड एंड कैन नॉट बी डिस्ट्रॉयड. ठीक है, इट कैन नॉट बी क्रिएटेड, क्रिएट नहीं कर सकते आप. जस्ट किसी चीज़ की दूसरे की एनर्जी को दूसरे में बदल सकते हो. आप अगर जैसे कोई काम कर रहे हो तो वो एनर्जी आपके पास कहाँ से आई? वो आपने खाना खाया था, उस खाने को पचाने के बाद जो उससे एनर्जी रिलीज हुई, जो आई वो आपके मस्कुलर एनर्जी में कन्वर्ट हुई, और आपने जो काम किया वो आपका मस्कुलर एनर्जी का जो रिजल्ट था वो था. ठीक है,
तो मस्कुलर एनर्जी की वजह से काम किया आपने, ना कि इन एनर्जी की वजह से, ठीक है। तो अगेन वी गो, लेट वी प्रोसीड। पोटेंशियल एनर्जी ऑफ द प्लेट इज कन्वर्टेड मोस्टली टू साउंड एनर्जी व्हेन इट हिट्स ग्राउंड। मोस्टली, पूरी पूरी नहीं, मोस्टली। यूनिट ऑफ एनर्जी, जो SI यूनिट ऑफ एनर्जी है वो हमेशा जूल ही है, ये आपको रिमेंबर करके रखना है कि जो एनर्जी की जो SI यूनिट है वो जूल ही है, क्लियर। अब इसके बाद हम देखते हैं इसमें कि इसको हम दूसरे टर्म में कभी कैलोरी में भी मेजर करते हैं, ठीक है। एंड ऑन सीजीएस सिस्टम में इसको अर्ज में इसको हम पढ़ते हैं, मतलब सीजीएस सिस्टम की अगर बात करें हम तो अर्ज में भी हम इसको फाइंड आउट करते हैं, ठीक है। और फोर्स में, जैसे हम फोर्स को न्यूटन में यूज करते हैं और उसको डाइन में भी करते हैं, सेम उसी प्रकार से यहाँ भी यही सिस्टम है, ठीक है। तो आगे देखते हैं कि हाउएवर द कमर्शियल यूनिट ऑफ एनर्जी इज किलोवाट आवर। जो कमर्शियल यूनिट होती है वो किलोवाट आवर में होती है, ठीक है। जो आपके यहाँ यूनिट आती है तो उसमें हम 1 किलोवाट आवर को हम 1 यूनिट मानते हैं, तो ये कमर्शियल यूनिट होती है, ठीक है। द एनर्जी इज सेट टू बी 1 किलोवाट आवर व्हेन अ बॉडी कंज्यूम्स 1 किलोवाट ऑफ एनर्जी इन 1 आवर। या 1 किलोवाट का मतलब होता है 1000 वाट, 1 किलोवाट ऑफ प्रोवाइडिंग इनफ यूजफुल एनर्जी एट अ स्टडी रेट ओवर अ लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम। यानी अब यहाँ पे मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट है, यहीं से क्वेश्चन आते हैं कि सोर्स ऑफ एनर्जी क्या होते हैं और गुड सोर्स ऑफ एनर्जी की क्या खासियत है। तो ये जो पॉइंट है, दिस वॉज मैंसन इन क्लास 8th ऑल्सो एंड यू हैव टू रिमेंबर दिस वन अगेन। अ सोर्स ऑफ एनर्जी इज दैट विच इज कैपेबल ऑफ प्रोवाइडिंग इनफ यूजफुल एनर्जी एट अ स्टडी रेट। स्टडी रेट मतलब ऐसा नहीं कि कभी ज़्यादा जल रहा है कभी कम जल रहा है, नॉर्मल तौर पे उतना ही एक नॉर्मल स्पीड से ही बर्न हो और प्रॉपर एनर्जी हमको प्रोवाइड करे ओवर अ लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम। ये वाला पॉइंट भी आपको रिमेम्बर करना है, ओवर अ लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम, ठीक है। फिर आगे चलते हैं, ए गुड सोर्स ऑफ एनर्जी। तो ए गुड सोर्स ऑफ एनर्जी भी क्या क्या हो सकते हैं, गुड सोर्स ऑफ एनर्जी, सेफ एंड कन्वीनियंट टू यूज़। हमें यूज़ करने में सेफ़ होना चाहिए, ऐसा ना हो कि हम उसमें एक्सीडेंटल हजार्ड में फंस जाएं या जब हम उसको जलाने की कोशिश कर रहे हो तो अनकंट्रोल्ड वे में वो जलने लगे, ठीक है। कन्वीनियंट टू यूज़ यानी उसको यूज करने में भी आसानी हो, सुविधा हो, ठीक है। एग्जांपल हैं जैसे न्यूक्लियर एनर्जी कैन बी यूज ओनली बाई हाईली ट्रेंड इंजीनियर्स विद द हेल्प ऑफ न्यूक्लियर पावर प्लांट, इट कैन नॉट बी यूज फॉर आवर हाउस होल्ड पर्पस, ठीक है। तो एक गुड सोर्स ऑफ एनर्जी जो है सेफ़ और कन्वीनियंट होना चाहिए, लेकिन जो न्यूक्लियर है ये न्यूक्लियर सबके लिए कन्वीनियंट नहीं है, ठीक है। न्यूक्लियर इज़ नॉट कन्वीनियंट फॉर एवरीवन, ठीक है। इसको सिर्फ ट्रेंड पर्सन ही यूज कर सकते हैं। तो इसको हम अगला यहाँ पर देखिए, इजी टू ट्रांसपोर्ट। हम यहाँ पे जो हमारा जो फ्यूल है ट्रांसपोर्ट करने में ईजी होना चाहिए। मान लीजिए कि हम जिस सोर्स पॉइंट से जहाँ से हमने इसको निकाला वहाँ से अगर कंज्यूमर के पास नहीं पहुँच रहा है तो उस कंडीशन में क्या होगा, उस कंडीशन में कोई इसका बेनिफिट नहीं रह जाएगा। तो सोर्स टू कंज्यूमर पहुँचना बहुत ही आवश्यक है, क्लियर। सोर्स टू कंज्यूमर पहुँचना बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है। तो अगर इस ड्यूरेशन में ट्रांसपोर्ट करना इजी नहीं है, जैसे कि उसकी पैकिंग करना, उसको दूसरे जगह तक पहुँचाना, अगर ये सब पॉसिबल नहीं है तो प्रॉब्लम होगी, ऐसे में दिक्कत हो सकती है। दिक्कत क्या हो सकती है कि जब ट्रांसपोर्ट के टाइम पे ही एक्सीडेंट हो गया, बर्न हो गया, आग लग गई या कुछ भी हुआ तो दिक्कत होगा, ठीक है। जैसे कि एग्जांपल है यहाँ पे, कोल, पेट्रोल, डीजल, LPG हैव टू बी ट्रांसपोर्टेड फ्रॉम द प्लेस ऑफ देयर प्रोडक्शन टू द कंज्यूमर। तो ये जो लिक्विड्स हैं, ये जो फ्यूल्स हैं, ये जो आपके सोर्सेस ऑफ एनर्जी हैं, ये एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफ़र करने होते हैं। आपने देखा होगा कि पेट्रोलियम के कई सारे टैंक आपके अगल बगल से आते जाते रहते हैं, और आपने रेलवे में भी देखा होगा। थर्ड पॉइंट है कि इजी टू स्टोर, यानी उनका स्टोरेज इजी होना चाहिए, नहीं तो पता चला कि आपने किसी बड़े से घर में आपने स्टोर किया और वो फिर उसमें किसी कारणवश उसमें आग लग गई। आप किसी एक बंद कमरे में बहुत सारे ऐसे केमिकल हैं जिनको आप बंद कमरे में नहीं रख सकते हैं, तो अगर आपने ऐसा रखने की कोशिश की तो उस कमरे में पूरी आग लग सकती है, ठीक है, वो पूरा कमरा जलने लग सकता है, ठीक है। तो इस वजह से हम क्या करते हैं कि
हमको ऐसा सोर्स यूज सेलेक्ट करना होता है जिनका स्टोरेज करना आसान हो। ह्यूज स्टोरेज टैंक्स आर रिक्वायर्ड टू स्टोर पेट्रोल। बहुत बड़े बड़े टैंक और सेफ टैंक चाहिए होते हैं पेट्रोल को स्टोर करने के लिए, डीजल को स्टोर करने के लिए, एलपीजी गैस को स्टोर करने के लिए। नहीं तो एलपीजी गैस अगर आप एक लाइटर की चिंगारी मार के अगर गैस जला सकते हो, तो एक लाइटर की चिंगारी पूरे सिलेंडर को भी जला सकती है और आपके पूरे घर को भी जला सकती है। और घर को जलाएगी तो आपको थोड़ी छोड़ेगी, इसलिए हमें ऐसे फ्यूल सेलेक्ट करने होते हैं विच आर ईजी टू स्टोर। ओके, अब हम आगे देखते हैं कि कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ आइडियल और गुड फ्यूल्स क्या क्या हो सकते हैं। अभी जो हम ऊपर पढ़ रहे थे, दिस वेयर द आल्सो द क्वालिटी ऑफ गुड फ्यूल्स, बट दे विल बी इंक्लूडेड हियर एंड सम मोर क्वालिटी विल बी वी विल लर्न हियर। इट शुड हैव हाई कैलोरीफिक वैल्यू। हाई कैलोरीफिक वैल्यू का मतलब थोड़ा सा जलाएँ और ज़्यादा हीट पाएँ, ठीक है, यानी मास कंजप्शन जो है कम हो, हीट प्रोडक्शन जो है ज़्यादा हो, ठीक है। पर यूनिट मास में कितना वो हीट प्रोड्यूस कर रही है, कितने कैलोरी हीट प्रोड्यूस कर रही है, उसको बोलते हैं कैलोरीफिक वैल्यू। तो हाई कैलोरीफिक वैल्यू तब होगी जब मास की वैल्यू बहुत कम होगी और हीट प्रोड्यूस की वैल्यू बहुत ज़्यादा होगी, हीट वैल्यू, ठीक है। सो दैट इट कैन प्रोड्यूस मैक्सिमम एनर्जी बाई लो फ्यूल कंजप्शन। सो दैट इट कैन प्रोड्यूस मैक्सिमम एनर्जी बाई लो फ्यूल कंजप्शन, यानी मतलब ज़्यादा से ज़्यादा एनर्जी प्रोड्यूस करे कम फ्यूल कंजप्शन करके भी। जैसे कि मान लीजिए कि अगर आप हवाई जहाज़ को चलाते और लकड़ी से अगर चलाते, लकड़ी को जला के, तो वो हवाई जहाज़ से भर भर के राख नीचे फेंकना पड़ता, ठीक है, और दूसरा जितने यात्री नहीं होते उस यात्रियों से ज़्यादा, तो सबसे ज़्यादा तो उसमें आपको लकड़ी पहले रखनी होती, ठीक है। तो ऐसे केस में हवाई जहाज़ कभी ऊपर फ्लाई कर ही नहीं पाता, ठीक है। तो आपको इस कंडीशन में ऐसे फ्यूल की ज़रूरत होती है जो आपको क्या करे कि कम मात्रा में भी ज़्यादा आपको हीट या ज़्यादा आपको एनर्जी प्रोवाइड कर सके। तो इसमें फाइन क्वालिटी का पेट्रोल जो होता है वो यूज किया जाता है, ठीक है। अब आगे चलते हैं। इट शुड हैव प्रॉपर इग्निशन टेम्परेचर। प्रॉपर इग्निशन टेम्परेचर का मतलब कि जैसे कि आप एलपीजी गैस में आप जस्ट एक लाइटर ही जस्ट मारते हैं, एक चिंगारी जाती है और वो बर्न होना चालू होने लगता है, तो उस कंडीशन में उसी तरीके से हर चीज़ का एक प्रॉपर इग्निशन टेम्परेचर होना चाहिए। अगर बहुत कम है तो भी दिक्कत होगी। जैसे कि आप अगर कोई मान लीजिए कि डीजल की कैलोरीफिक डीजल के जो डीजल का अगर इग्निशन टेम्परेचर बहुत कम होता, पेट्रोल का इग्निशन टेम्परेचर कम होता, तो आप कितनी भी कोशिश कर लेते गाड़ी जल्दी स्टार्ट नहीं होती। लेकिन अब की ऐसी गाड़ियां हैं कि नॉर्मल एक स्पार्क से ही गाड़ी स्टार्ट हो जाती है, ठीक है। तो इस तरीके से होना चाहिए। और मान लीजिए कि अगर हाई इग्निशन टेम्परेचर है तो हम बहुत ज़्यादा आग जलाने की कोशिश करेंगे तो भी वो चीज़ जल्दी जलेगी नहीं, तो फिर ऐसा फ्यूल हमारे किसी काम का नहीं, ठीक है। सो दैट इट कैन बर्न ईजली। इट शुड नॉट प्रोड्यूस हार्मफुल गैस ड्यूरिंग कम्बसन। ये सबसे बड़ी मेन बात है कि ड्यूरिंग कम्बसन इसको हार्मफुल गैस इमिट नहीं करना चाहिए और कम से कम हार्मफुल गैसेस इमिट करना चाहिए, तभी तो गुड क्वालिटी का फ्यूल होगा, ठीक है। तो सभी जितने भी कंजप्शन है, चाहे वो पेट्रोलियम्स हो या चाहे वो वुड हो, चाहे और कोई भी सोर्सेस ऑफ फ्यूल हो, मोस्ट ऑफ द केस में जो कंजप्शन होता है उनका, तो हार्मफुल गैसेस रिलीज होती हैं। लेकिन कुछ ऐसे भी एनर्जी सोर्स हैं जिसमें कोई भी हार्मफुल गैसेस रिलीज नहीं होती हैं, जैसे सन एनर्जी की बात करें और विंड एनर्जी की बात करें, हाइड्रो एनर्जी की बात करें, तो इन केस में कोई भी अलग से जो गैस होती हैं पोल्यूशन वाली वो रिलीज़ नहीं होती हैं। इट शुड बी चीप इन कॉस्ट। सस्ता भी होना चाहिए, ऐसा नहीं कि बहुत महंगा हो, कोई यूज ही ना कर पाए खरीद के जल्दी। एंड ईजली अवेलेबल इन प्लेंटी फॉर एवरीवन, यानी आसानी से अवेलेबल होना चाहिए हर किसी के लिए, तभी वो अच्छी क्वालिटी का फ्यूल होगा। आप इसको नोट डाउन करते जाइए क्योंकि ये आपको बाद में हेल्पफुल होगा एग्ज़ाम में लिखने के लिए, क्योंकि ये जो क्वेश्चन है, ये जो पॉइंट्स हैं, आपको हर जगह इसी तरीके से लिखे हुए नहीं मिलेंगे। इट शुड बी ईजिली एंड कन्वीनियंट टू हैंडल, यानी उसको हैंडल करना, उसको उपयोग करना आसान होना चाहिए। जैसे माल किस तरीके से उसको यूज करना है,
रेगुलेटर कब ऑन करना है, कब ऑफ़ करना है, किस तरीके से गैस की चूल्हे की नॉब को ऑन ऑफ करना है। लेकिन मान लीजिए कि आपके घर का कोई नया पर्सन है या जिसने अभी तक कभी एलपीजी गैस नहीं देखा, तो उसको भी समझाना आसान होना चाहिए। आपके कंपनी में अगर कोई नया एम्प्लॉय आया है तो आप उसको कोई मशीन सिखा रहे हैं तो समझाना आसान होना चाहिए, अदरवाइज दैट मे रिजल्ट इन टू ए एक्सीडेंट। ओके, नाउ स्टोर एंड ट्रांसपोर्ट फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर प्लेस भी आसान होना चाहिए, हमने इस पर डिस्कस किया हुआ है। ठीक है, इट शुड नॉट बी वैल्यूएबल टू एनी अदर पर्पस देन एज फ्यूल। एक चीज़ और है कि वो जो चीज़ है किसी अदर पर्पस के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी नहीं होना चाहिए। ठीक है, जैसे कि मान लीजिए कि कोई भी चीज़ अगर आप उसको यूज करते हैं तो उसका क्वालिटी दूसरे जगह के लिए बहुत ज़्यादा वैल्यूएबल नहीं होना चाहिए। जैसे कि मान लीजिए सपोज़ कि आप अगर चाहें कि एरोप्लेन में जो पेट्रोल यूज होता है उस पेट्रोल को आप घर में खाना बनाने के लिए यूज करने लगें, ठीक है, तो ये सही नहीं रहेगा। इस तरीके से उसकी क्वालिटी आप हम जज नहीं कर सकते। ठीक है, इट शुड नॉट बी वैल्यूएबल टू एनी अदर पर्पस देन एज अ फ्यूल। ठीक है, फ्यूल के अलावा और किसी तरीके से दूसरे में नहीं होना चाहिए। जैसे मान लीजिए कि इडेबल ऑयल है, ठीक है, घी ही है, घी आपके सेहत के लिए अच्छी है, लेकिन अगर आपने घी को जला जला के उससे खाना पकाना चालू कर दिया तो आप क्या करेंगे, घी को वेस्ट कर रहे हैं। घी इज़ यूजफुल फॉर अदर पर्पस, ठीक है, और बट यू कैन व्हेन यू विल स्टार्ट कुकिंग द फूड विद द हेल्प ऑफ घी बाय बर्निंग घी देन इट विल नॉट बी मोर यूजफुल। ये तो सीधे बकवास बात हो जाएगी, कौन पकाता है घी से खाना जी। ठीक है, इट शुड बर्न स्मूथली एंड शुड नॉट लीव मच रेसिड्यू आफ्टर इट कम्बसन। ये वाला पॉइंट भी बहुत इंपॉर्टेंट है। किस तरीके से कि मान लीजिए सपोज कि आपने आपको क्या करना है, आपके गाड़ी चलानी है, ठीक है, जैसे मैंने एरोप्लेन का एग्जांपल दिया था कि बहुत ज़्यादा वेस्ट नहीं प्रोड्यूस करता है करना चाहिए, तो अगर मान लीजिए कि अगर आप अपनी कार चलाते हैं और आपकी कार चलती है लकड़ी से, सपोज़ एग्जांपल ले रहे हैं, तो सबसे ज़्यादा तो आपके पूरे कार का पोर्शन लकड़ी से भरी होगी और कोई एक लकड़ी लगा रहा होगा, लकड़ी लगाने के बाद खूब सारी राख निकल रही होगी और आप वही राख सड़क पर छोड़ के जा रहे होंगे। ठीक है, तो अगर इस तरीके का सिचुएशन होता तो सोचिए कितना बुरा होता, पूरी सड़क पे राख ही राख होती, फिर तो एक दो दिन बाद सड़क भी दिखना बंद हो जाती। ठीक है, इट शुड बर्न स्मूथली, वो स्मूथली बर्न होना चाहिए एंड शुड नॉट लीव मच रेसिड्यू आफ्टर इट्स कम्बसन। कम्बसन के बाद बहुत ज़्यादा वो रेसिड्यू नहीं छोड़ना चाहिए, इस बात का आपको ध्यान में रखना चाहिए। जैसे कि आपका एलपीजी गैस बर्न करता है तो घर में किचन में कोई भी कचड़ा नहीं छोड़ता, वो पूरी तरीके से बर्न करता है क्योंकि उसकी कैलोरीफिक वैल्यू बहुत ज़्यादा होती है। ठीक है, अब यहाँ पे कुछ क्वेश्चन है जो एनसीईआरटी के हैं और आपको इन्हीं चीज़ों को लिखना है जो आपने ऊपर पर भी पढ़ा हुआ है। व्हाट इज़ अ गुड सोर्स ऑफ एनर्जी, तो हम रिवाइज कर लेते हैं। इट प्रोड्यूसेस अ लॉट ऑफ हीट पर यूनिट मास, इट डज़ नॉट, अच्छा एग्जाम में भी आपको इसी तरीके से लिखना है, आपको फुल मार्क्स मिलेंगे। अगर आप सेंटेंस बनाने जाते हैं तो यही क्वेश्चन आप 10 मिनट में लिखेंगे, लेकिन अगर आप इसको पॉइंट वाइज लिखते हैं तो यही क्वेश्चन आपको हार्डली 1 to 2 मिनट लगेगा लिखने में। ठीक है, ए गुड सोर्स ऑफ एनर्जी फुलफिल्स द फॉलोइंग क्राइटेरिया, इट प्रोड्यूसेस अ लॉट ऑफ हीट पर यूनिट मास, इट डज अ ह्यूज अमाउंट ऑफ वर्क पर यूनिट मास, इट इज़ ईजिली एसेसिबल, अच्छे से यूज आसानी से यूज हो सकता है, इट इज़ ईजी टू स्टोर एंड ट्रांसपोर्ट, इट इज़ इकोनॉमिकल, इट प्रोड्यूसेस लेस अमाउंट ऑफ स्मोक, और धुआं भी ये क्या करता है, बहुत ही कम प्रोड्यूस करता है, जो कि हमने ऊपर पढ़ा था कि गैसेस कितने होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है व्हाट इज़ फ्यूल, तो फ्यूल एनीथिंग दैट बर्न्स एंड प्रोड्यूसेस अ हीट एनर्जी और प्रोवाइड एनर्जी इज कॉल्ड फ्यूल। अ गुड फ्यूल प्रोड्यूसेस अ ह्यूज अमाउंट ऑफ हीट ऑन बर्निंग एंड डज नॉट प्रोड्यूसेस अ लॉट ऑफ स्मोक एंड ईजिली एज अवेलेबल इज कॉल्ड गुड फ्यूल। ठीक है, दिस इज डेफिनेशन ऑफ गुड फ्यूल। ओके, हमने ऊपर डिस्कस किया हुआ है। इफ यू कुड यूज एनी सोर्स ऑफ एनर्जी फॉर हीटिंग, सॉरी फॉर हीटिंग योर फूड, विच वन वुड यू यूज़ एंड वाई, कौन सा आप यूज करना चाहेंगे। नेचुरल गैस आप जनरली जो यूज किया जाते हैं कैन बी यूज फॉर हीटिंग एंड कुकिंग फूड बिकॉज इट इज़ क्लीन सोर्स ऑफ एनर्जी एंड इट डज़ नॉट प्रोड्यूस ह्यूज अमाउंट ऑफ स्मोक ऑन बर्निंग। ऑल्दो इट इज़ हाईली इनफ्लेमेबल, इट इज़ ईजी टू यूज ट्रांसपोर्ट एंड इट प्रोड्यूसेस अ ह्यूज अमाउंट ऑफ हीट ऑन बर्निंग। यानी जो एलपीजी गैस होती है वो आपके ये बहुत ही अच्छी होती है फॉर कुकिंग पर्पस। ठीक है, अब आते हैं हम क्लासिफिकेशन ऑफ सोर्स ऑफ सोर्सेस एनर्जी। हम क्लासिफिकेशन के बारे में यहाँ पे हम देखेंगे कि दो प्रकार से हम इसको क्लासिफाई करते हैं, नॉन रिन्यूएबल। ठीक है, वन इज रिन्यूएबल एंड अदर इज
नॉन रिन्यूएबल, ओके, हम इसमें देखेंगे रिन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी. ठीक है, रिन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी आर दोज विच आर इनएग्जॉस्टिबल, शब्दों से ही आपको समझ में आ रहा है, जिसको क्या कर सकें, रीन्यू कर सकें, जिसको फिर से नया कर सकें, ऐसे सोर्स ऑफ एनर्जी को बोलते हैं रीन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी. ठीक है, ऐसे सोर्स ऑफ एनर्जी को बोलते हैं रीन्यूएबल सोर्सेस ऑफ एनर्जी. ठीक है, अगर हम किसी चीज़ को रीन्यू कर लेते हैं, यानी हमें रीन्यू करने की अगर क्षमता है, तो हम वैसे जो सोर्सेस होंगे वो इनएग्जॉस्टिबल होंगे, यानी विच कैन बी रिप्लेस्ड एज वेल एज वी यूज देम एंड कैन बी यूज टू प्रोड्यूस एनर्जी अगेन एंड अगेन, यानी अगेन एंड अगेन हम उनका इस्तेमाल कर सकते हैं. ठीक है, दीज आर अवेलेबल इन अनलिमिटेड अमाउंट इन नेचर एंड डेवलप विद इन अ रिलेटिवली शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम. और ये जो होते हैं नेचर में अनलिमिटेड अमाउंट में प्रेजेंट होते हैं, और ये फिर से रीजनरेट हो सकते हैं, डेवलप किए जा सकते हैं बहुत ही कम समय में, ऐसे सोर्स होते हैं रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेस. अब जो मैं आपको पॉइंट बता रहा हूँ, इनको आप ध्यान से देखिएगा, क्योंकि इनके एग्जाम्पल लिखने में या जब आपके पास MCQ क्वेश्चन आते हैं और उसमें जब आपसे पूछा जाता है कि क्लासीफाई और विच वन ऑफ द फॉलोइंग इज रीन्यूएबल एनर्जी सोर्स, देन मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स आर नॉट एबल टू आंसर द क्वेश्चन. सो इफ यू विल माइंड इट प्रॉपरली देन यू विल बी एबल टू आंसर द इट ऑल्सो. ओके, नाउ कम टू द फर्स्ट एंड अल्टीमेट सोर्स विच इज वेरी मच फेमस सोर्स, विच इज दिस इज ऑल्सो कॉल्ड प्राइमरी सोर्स एंड दिस इज सोलर एनर्जी एंड दिस इज अवेलेबल एवरीवेयर, नॉट ओवर द प्लेनेट अर्थ ऑल्सो, इट इज ऑल्सो अवेलेबल ओवर अदर प्लेनेट्स एंड स्टार्स एंड सैटेलाइट्स ऑल्सो. ओके, नाउ सेकेंड वन इज विंड एनर्जी, दिस इज ड्यू टू द सोलर एनर्जी इज ड्यू टू सन, विंड एनर्जी इज ड्यू टू द फ्लो ऑफ विंड, एंड द थर्ड वन इज वाटर एनर्जी, दिस इज कॉल्ड हाइड्रो एनर्जी, एंड फोर्थ वन इज जियो थर्मल एनर्जी. ओके, जियो थर्मल एनर्जी इज दिस वाटर एनर्जी दैट कम्स फ्रॉम वाटर, एंड जियो थर्मल एनर्जी दैट कम्स फ्रॉम जियो, जियो मीन अर्थ, यू नोज दैट दिस इज अर्थ, यू नोज द वर्ड मीनिंग ऑफ दिस पर्टिकुलर थिंग, थर्मल मीन हीट, द हीट ऑफ अर्थ इज यूज इन दिस टाइप ऑफ एनर्जी. ओके, द फिफ्थ वन इज ओशियन एनर्जी, ओशियन मीन समुद्र की जो एनर्जी है उसकी एनर्जी. ठीक है, एंड द सिक्स्थ वन इज बायोमास एनर्जी, बायोमास मीन एवरीथिंग, जैसे फायरवुड जो आप लकड़ी आप जलाते हैं, एनिमल डंग यानी जो आप उपले गोईठा वगैरह जो सब जो यूज करते हैं, बायोडिग्रेडेबल यानी दो सोर्सेज विच आर बायोडिग्रेडेबल वेस्ट, जैसे कि पत्ता वगैरह, मतलब कई सारे घास वगैरह होते हैं, ये सब बायोडिग्रेडेबल होते हैं फ्रॉम द सिटीज, एंड क्रॉप रेसिड्यूज, कई सारे जो फसल होते हैं उनके जो बचे हुए पार्ट होते हैं, दे आर आल्सो बायोडिग्रेडेबल एंड दे आर आल्सो कंसिडर्ड एज क्रॉप रेसिड्यू. ठीक है, जो बायोमास बनाते हैं. ठीक है, तो ऑल दीज आर एनर्जी सोर्सेस. ठीक है, तो सबका अपना यूज करने का अपना अपना अलग अलग जगह का रिक्वायरमेंट है, और हर कोई उसको अपने हिसाब से यूज़ करता है, क्योंकि एवरी एनर्जी सोर्स इज़ नॉट अवेलेबल एवरीवेयर, सो एज पर द अवेलेबिलिटी एवरी वन यूजेज इट. एंड नाउ कम्स टू द एडवांटेज ऑफ रीन्यूएबल एनर्जी सोर्सेस, एंड द रीन्यूएबल एनर्जी सोर्सेस आर आल्सो फ्यूचर फ्यूल्स. ओके, दीज आर आल्सो फ्यूचर फ्यूल्स. ओके, वन थिंग विच इज क्वेश्चन विच इज आस्क्ड मोस्टली इन क्लास 10th इज विच इज द प्राइमरी सोर्स, द सन एनर्जी, द सोलर एनर्जी इज द प्राइमरी सोर्स. ओके, द एडवांटेजेस ऑफ रीन्यूएबल सोर्सेस ऑफ एनर्जी, क्या हैं एडवांटेज, हम क्यों रीन्यूएबल एनर्जी सोर्सेस की ओर जा रहे हैं, बिकॉज दिस सोर्सेस विल लॉस्ट एज लॉन्ग एज द अर्थ रिसीव्स द लाइट फ्रॉम द सन. ये ऐसे सोर्स हैं जब तक सन लाइट मिल रही है तब तक ये सोर्सेस कभी भी ख़त्म नहीं होंगे. अब सनलाइट क्यों लिए क्यों कहा गया है, क्योंकि एवरीथिंग चाहे प्लांट हो चाहे बाकी चीज़ें हों, वो एग्जिस्ट तभी करती हैं, अपना भोजन तभी बनाती हैं जब सनलाइट अवेलेबल हो, क्योंकि सनलाइट जो होती हैं प्लांट्स को जिंदा रखती हैं. जो सेकेंड प्राइमरी सोर्स हो गया सनलाइट, सेकेंडरी सोर्स हो गया आपके प्लांट. अब जो प्लांट भोजन बनाएंगे सनलाइट को यूज करके, और ह्यूमन एनिमल बाकी सब किसको यूज कर खाते हैं, प्लांट को खाते हैं. ठीक है, तो जब प्लांट को खाएंगे, जो एनिमल्स हैं प्लांट को खाते हैं, तो अगर
सनलाइट नहीं होगा तो प्लांट नहीं होंगे, प्लांट नहीं होंगे तो फिर एनिमल भी कुछ दिन बाद भूखे मरने लगेंगे, क्योंकि कुछ एनिमल जो यानी जो कुछ ह्यूमन हैं वो एनिमल्स को भी खाते हैं, लेकिन कितने दिन खाएंगे, क्योंकि एनिमल भी मरते जाएंगे और एनिमल एनिमल को भी खाते जाएंगे, फिर लास्ट में जो एक दो बचेंगे वो भी खुद ख़त्म हो जाएंगे। ठीक है, तो जब तक सन है तब तक सनलाइट जब तक अवेलेबल है तब तक बाकी सोर्सेज भी अवेलेबल हैं। सेकेंड पॉइंट, दिस सोर्सेस आर फ्रीली अवेलेबल इन नेचर। ये जो सोर्सेस हैं दे आर फ्रीली अवेलेबल, इनके लिए कोई चार्ज नहीं लगता, कोई पैसा नहीं लगता, बस इनको कन्वर्ट करने के लिए जो मशीनरीज लगती हैं उनमें पैसा लगता है, लेकिन इनका जो रॉ प्रोडक्ट है, रॉ मटेरियल है, उसमें कोई पैसा नहीं लगता। जैसे बाकी जो पावर प्लांट जो जो कंबसिबल जो सोर्सेस होते हैं, जो ना जिनको रिन्यू नहीं किया जा सकता, नॉन रिन्यूएबल है, जैसे कोल पावर प्लांट, थर्मल पावर प्लांट, उसमें कोयला जो होता है वो उसका रॉ प्रोडक्ट होता है, लेकिन यहाँ पर ऐसा कोई चीज़ नहीं है। ठीक है, थर्ड पॉइंट है, दिस सोर्सेज डू नॉट कॉज एनी पोल्यूशन। दिस इज़ वेरी मच एडवांटेज, दिस सोर्सेज डज नॉट कॉज एनी पोल्यूशन। ठीक है, हम नेचर को इस तरीके से यूज़ करना चाहते हैं कि हम नेचर को कोई नुकसान भी ना पहुँचाएँ और हमारी लाइफ भी चलती रहे, तो उसके लिए जो रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेस हैं ये हमारे जो रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेस हैं ये हमारे लिए बहुत ही अच्छे हैं। ठीक है, फिर हम आते हैं सेकेंड पॉइंट पे कि जो नॉन रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेस हैं, यानी जिनको हम नॉन रिन्यू कर सकते हैं, जिनको हम नॉन रिन्यू कर सकते हैं इसका मतलब रिन्यू नहीं कर सकते हैं। ठीक है, तो ऐसे सोर्सेस हैं जो ख़त्म हो जाने वाले हैं। ठीक है, नॉन रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेस ऑफ एनर्जी आर दोज विच आर एग्जॉस्टिबल एंड कैन नॉट बी रिप्लेस्ड वंस दे हैव बीन यूज्ड। एक बार अगर यूज हो गए हैं हम उनको दोबारा यूज नहीं कर सकते हैं। दीज सोर्सेस हैव बीन एक्यूमुलेटेड इन नेचर, दीज सोर्सेस हैव बीन एक्यूमुलेटेड इन नेचर ओवर अ वेरी लॉन्ग पीरियड ऑफ मिलियंस ऑफ ईयर, यानी मिलियंस ऑफ ईयर के बाद ये जो सोर्सेस हैं वो इकट्ठा हुए रहते हैं। ठीक है, तब हम जाके इनको यूज करते हैं, जैसे कि कोल, पेट्रोलियम और एवरी अदर वी आर यूजिंग एवरी थिंग दैट दीज आर एग्जाम्पल्स। कोयला कैसे बनता है? लॉन्ग टाइम ईयर बिफोर ईयर, जब जब धरती टूटी होगी या धरती में कभी भूकंप या कुछ भी ऐसी चीज़ हुई होगी जिसमें काफ़ी सारे प्लांट एनिमल सब दब गए होंगे, काफ़ी हाई टेम्परेचर और प्रेशर और लॉन्ग समय टाइम के बाद वो जो चीज़ें हो गई वो बायो बायोलॉजिकल फ्यूल जो होते हैं आपके इसमें कन्वर्ट हो गए कोयले में और फॉसिल फ्यूल्स जो जिनको हम कहते हैं, तो ये जो फॉसिल इसीलिए कहते हैं क्योंकि हम ये जो अपशिष्ट पदार्थ हैं जो बाकी चीज़ें जो फॉसिल से मिलकर बनी हैं इसलिए हम उनको फॉसिल फ्यूल बनते हैं, प्लांट और एनिमल से जो दब गए थे उनकी वजह से। ठीक है, और इनका जो बनना होता है काफ़ी लंबे समय के बाद होता है, टाइम टेकिंग है, इसके लिए हाई प्रेशर और हाई टेम्परेचर चाहिए होगा और जो कि हम इजीली क्रिएट नहीं कर सकते, और लार्ज अमाउंट में इतना प्रोडक्ट प्रोड्यूस करना, पहले बात तो प्रोड्यूस करना मुश्किल है और अगर संभव हुआ भी तो इतनी लार्ज अमाउंट में प्रोड्यूस करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। ठीक है, तो ऐसे सोर्सेस को हम क्या बोलते हैं, नॉन रिन्यूएबल सोर्स। अभी जो बिजली का जो बिल है आपके यहाँ आता है वो पहले बहुत कम रहा होगा लेकिन अब धीरे धीरे राइज होता जा रहा है, और इन फ्यूचर ऑल्सो दिस विल राइज सो मच एंड देयर आफ्टर पीपल विल अगेन कम बैक टू द ओरिजिनल रीन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज, दोज एनर्जी सोर्सेज विच आर अवेलेबल इन फ्री ऑफ कॉस्ट, सो आफ्टर सम टाइम पीपल विल नेवर गो टू सच टाइप ऑफ एनर्जी सोर्सेज। ओके, इवन दो द गवर्नमेंट विल ऑल्सो मेक बैन ऑन सच थिंग्स दैट नाउ नो वन कैन यूज द इलेक्ट्रिसिटी सप्लाइड फ्रॉम दिस इलेक्ट्रिसिटी विल बी यूजफुल फॉर सम स्पेशल पर्पज ओनली, बट नाउ टाइम दिस इज अवेलेबल, बट इन कमिंग 200 ईयर्स द क्राइसिस विल इंक्रीज वेरी मच। ओके, बिकॉज कंजप्शन रेट इज इंक्रीजिंग वेरी वेरी लार्ज एंड पीपल आर कंटिन्यूसली यूजिंग सच टाइप ऑफ सोर्सेस एंड सच सोर्सेस आर लिमिटेड इन नेचर सो दैट विल क्रिएट प्रॉब्लम। ओके, एग्जाम्पल ऑफ नॉन रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेस आर फर्स्ट थिंग इज कोल, सेकेंड वन इज ऑयल दैट डीजल पेट्रोल एवरीथिंग वॉट यू आर यूजिंग केरोसिन, थर्ड वन इज नेचुरल गैस एंड ऑल दिस फ्यूल्स आर कॉल्ड फॉसिल फ्यूल्स। हम इनको बोलते हैं फॉसिल फ्यूल। फॉसिल मीन वो वही जो पदार्थ जो प्लांट और एनिमल जो बरीड हो गए थे जमीन के नीचे पहाड़ पत्थरों के बीच में पत्थरों के नीचे और बाद में फ्यूल्स बन गए उन्हीं को बोलते हैं फॉसिल फ्यूल्स। ओके,
What are the disadvantages of fossil disadvantages of नॉन रिन्यूएबल सोर्सेस ऑफ एनर्जी, क्या डिसएडवांटेज हैं? एडवांटेज तो बहुत हैं इनके, डिसएडवांटेज भी इनके बहुत हैं। डिसएडवांटेज हमारा यहाँ पे मेजर कॉज है। हम यहाँ पर चाहते हैं हाईलाइट करना एडवांटेज ऑफ रिन्यूएबल एनर्जी सोर्स, और यहाँ पे हाईलाइट करना चाहते हैं डिसएडवांटेज एनर्जी सोर्स, इसलिए हम इनकी जब बात ज़्यादा करते हैं, ठीक है। फर्स्ट थिंग, ड्यू टू देयर एक्सटेंसिव यूज़ दिस सोर्सेस आर फास्ट एंड डिप्लेटिंग, यानी इनका यूज करना यानी थोड़ा सा आसान है हर किसी के लिए, इसलिए इनका जो यूज है वो सबसे ज़्यादा फास्ट हो रहा है और इनकी मात्रा जो हो रही है वो ख़त्म होते जा रही है, ठीक है। इनकी मात्रा ख़त्म होते जा रही है तो लास्ट में क्या होगा कि ये बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। सेकेंड पॉइंट इज़, इट इज़ डिफ़िकल्ट टू डिस्कवर एंड एक्सप्लॉइट न्यू डिपॉजिट ऑफ दिस सोर्सेस, यानी यह बहुत ही कठिन है कि फिर से इनका निर्माण हो सके, फिर से इनको बनाया जा सके और फिर से इन सोर्सेस को यूज किया जा सके। जब ये चीज़ पॉसिबल ही नहीं है तो इसका मतलब सीधी सी बात है कि जो चीज़ है उसको हम तेज़ी से ख़त्म करते जा रहे हैं, ठीक है। दीज सोर्सेस आर अ मेजर कॉज ऑफ इन्वायरमेंटल पोल्यूशन। एक इसके साथ एक और बात है कि ये जब चीज़ें बर्न होती हैं तो इन ये फॉसिल फ्यूल्स जो होते हैं इनका मेन कॉन्स्टिट्यूएंट कार्बन होता है, जब इसको बर्न करते हैं तो मोस्टली कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलती है, और इसके अलावा और इनकम्प्लीट कम्बसन होता है तो कार्बन मोनोऑक्साइड भी निकलती है जो कि बहुत ही पॉइजनस, बहुत ही जहरीली गैस होती है, और इसके अलावा भी और भी कई सारे कंपोनेंट होते हैं उसमें, तो इसमें से SO2 गैस और बाकी सारी गैसेज जो होती हैं वो भी यहाँ से निकलती हैं और जाके इन्वायरमेंट में पोल्यूशन का कारण बनती हैं, और साथ में यही गैसेज जो होती हैं एसिड रेन का भी कारण बनती हैं, ठीक है। तो अगर पानी के साथ ये गैसेस मिल जाए तो H2CO3 और H2SO3 इस तरीके के जो वीक एसिड हैं वो ऊपर बनते हैं और यही जाके फिर एसिड रेन भी करवाते हैं, तो पोल्यूशन तो पोल्यूशन, ऊपर से पोल्यूशन की बरसात भी, ठीक है। फिर आगे चलते हैं, आज के लिए बस इतना ही रिन्यूएबल एंड नॉन एनर्जी रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज, और फिर हम अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे आपसे कन्वेंशनल एंड नॉन कन्वेंशनल सोर्सेस ऑफ एनर्जी, ठीक है। कन्वेंशनल मतलब परंपरागत, नॉन कन्वेंशनल मतलब जो हमारी परंपरा में नहीं थे, हम जिनको जो परंपरागत नहीं हैं, ठीक है। तो हम नेक्स्ट वीडियो में इनको देखेंगे।